हमसे अकड़ और औकात की बात मत करना। हमसे अकड़ और औकात की बात मत करना। बेटा, लगता है तुम्हारे सर पे तुम्हारी मौत मंडरा रही है। और हाँ, हमें सीधा साधा जान के हल्के में मत लेना। हमें सीधा साधा जान के हल्के में मत लेना। बेटा, अभी कहाँ तुमने हमारी पहुंच देखी है। बता देंगे तेरे दोस्त तेरे मित्र, चार गाड़ी